आप एनिमल क्रुएल्टी को रिपोर्ट करें, मजबूत बने, किसी से डरे नहीं। नीचे दिए हुए लिंक पे आपको डिस्क्रिप्शन में या पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा। आप एनिमल वेलफेयर के लिए कॉलोनी का कार्ड अप्लाई करें, लिस्ट ऑफ लॉज की कॉपी का प्रिंट आउट निकालें और हेल्पलाइन नंबर्स पे अपने पास रखें। साथ ही साथ भी आप एक फर्स्ट एड किट बनाएं, जो भी जख्मी जानवर आपको मिलते हैं उसको तुरंत आप ताकि दवाई खिला सके या लगा सके, और एक नियर बाय वेट के पास ले जाएं अगर जरूरत पड़े तो।